गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल लेट्स गो विद प्री में। तो मैं आ गई हूँ बाबा केदारनाथ धाम। और मेरी प्रीवियस वीडियो में आप सब ने देखा कि मैं केदारनाथ धाम की जो चढ़ाई है उसे कंप्लीट भी कर चुकी हूँ और मैंने बाबा के दर्शन भी कर लिए हैं और अब टाइम है नीचे उतरने की। तो मेरे इस वीडियो में मैं आप सबके साथ शेयर करूंगी कि मुझे नीचे उतरने में कितना टाइम लगा और नीचे उतरते टाइम मैंने कौन कौन सी प्रॉब्लम फेस की है। तो चलिए जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं। केदारनाथ जी का दर्शन तो सुहाना है ही, मंजिल तो सुहाना है ही, लेकिन यहाँ तक पहुँचने का जो सफ़र है ना वो भी बहुत खूबसूरत है। आप देखो उधर ये खूबसूरत पहाड़ों के ऊपर बिछी ये बर्फ़ की चादर और उनके ऊपर लहराते हुए ये बादल। इन खूबसूरत वादियों के बीच में से उतरते हुए मेरे मन में तो बस एक ही ख्याल आ रहा था कि काश थोड़ी देर और यहाँ रुक सकते। इन नज़ारों को जितना देखो ना उतना कम लगता है। मन करता है सब अपने आंखों में भर ले, जितना हो सके उतना अपने आंखों में समेट के आगे बढ़े। इन खूबसूरत नज़ारों को अपनी आंखों में समेटते हुए हम नीचे उतर ही रहे थे कि तभी हमें दिखता है ये। अगर अभी तक आप मेरी वीडियो में बने हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मुझे आपकी हेल्प एंड सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। ऊपर आसमान में ये घनघोर बादल देख के हम समझ गए थे कि बहुत जोरों की बारिश होने वाली है, इसलिए हम जल्दी नीचे उतरना चाहते थे। लेकिन हम अपने पैर बहुत ही संभल के रख रहे थे क्योंकि नीचे उतरते वक्त फिसलने के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं। थोड़ी देर आगे बढ़ने के बाद ही हमें एक दादी मिली जो कि बहुत ही आराम से धीरे धीरे केदारनाथ धाम की तरफ बढ़ रही थी। मन में ख्याल आया कि केदारनाथ धाम एक ऐसी जगह है जहां आपको 20-22 साल के बूढ़े भी मिलेंगे और 70-80 साल की जवान दादी भी मिलेगी। जी हाँ, जहाँ एक 20-22 साल का लड़का या लड़की किसी घोड़े में या पिट्ठू के ऊपर बैठ के ऊपर तक चढ़ रहा है, वहीं एक दादी जो कि 70-80 साल की उम्र में भी अपने पैरों से पैदल चल के ऊपर तक यात्रा कर रही है। तो इसी थॉट पे हंसते हंसते हम लोग नीचे बढ़ने लगे और फिर हमारा सामना होता है बारिश से। बारिश इतनी तेज हो रही थी कि मानो हमसे कह रही हो कि इतनी आसानी से तो आपको नीचे उतरने नहीं देंगे। खैर, एक बार बारिश हुई और मूसलाधार बारिश हुई। थोड़ी देर बरसने के बाद चली भी गई तो हम भी धीरे धीरे आगे बढ़ने लगे। बारिश की वजह से रास्ता बहुत ज्यादा स्लिपरी हो गया था, तो हम बहुत ही ध्यान से आराम से एकदम पैरों को जमा के आगे बढ़ रहे थे। अगर आप भी कभी ऐसे सिचुएशन में फंस जाए ना तो बहुत ही ध्यान से नीचे उतरिएगा क्योंकि स्लिप होने के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं। थोड़ी दूर आगे बढ़ते ही हमें फिर से बारिश मिल गई और इस बार तो मतलब बहुत तेज बारिश हुई है, जिसे कहते हैं ना ताबड़तोड़ बारिश हुई है, लगातार 3 घंटे तक। तो हमने डिसाइड किया कि क्यों ना किसी दुकान की शेड में थोड़ी देर के लिए रुक जाते हैं। तो हम एक दुकान में रुके और वहाँ हमने चाय और पराठे खाए और खाने के बाद जब बारिश कम हुई तो हमने निकाले अपने अपने पोंचू मानी कि रेनकोट और पहन के आगे बढ़ने लगे। बारिश हो रही है, बारिश अभी हो रही है 5:45। अभी तो हम लोग रास्ता पे ही आছি, गेदे बारिश होच्छे। एडवेंचर पे एडवेंचर हो रहा है गाइस। वैसे हम आगे बढ़ने तो लगे लेकिन बारिश अभी तक नहीं रुकी थी। बट अभी घड़ी में 6:30 बज चुके थे और अभी भी हमें बहुत सारा रास्ता और तय करना था। तो इसलिए बिना रुके और थोड़ी बारिश में भीगते हुए ही हम लोग आगे बढ़ने लगे। अगर आप लोग 2024 में आ रहे हैं तो प्लीज रेनकोट जरूर कैरी करिएगा, एंड दैट टू अच्छा वाला। भाई मेरे थोड़ा सा किसी पे खर्चा करो या ना करो भाई, थोड़ा जूते पे खर्चा कर लो यार। अच्छा वाला थोड़ा वाटरप्रूफ हो तो अच्छा होगा, ठीक है? ले लो, बहुत आराम मिलेगा। वैसे हाँ,
मैं एक बात आप सबसे और कहना चाहती हूँ कि यहाँ पे आने के बाद आप इन घोड़े और खच्चरों से थोड़ा सा बच के रहे, क्योंकि आपको दिख रहा होगा मेरे पीछे ये जो घोड़ा है, अगर शायद नहीं देख रहा होता ना तो अभी ये घोड़ा मुझे टक्कर मार के आगे निकल जाता। घोड़े के जो मालिक होते हैं ना, वो एक साथ बहुत सारा घोड़ा लेके चलते हैं, तो हर किसी के ऊपर वो नज़र नहीं रख पाते हैं। एंड अगर आप उनसे कुछ बोलने जाओ तो वो बिना जवाब दिए उल्टा आप ही को बोल देंगे कि आप ही रास्ता देख के चलो। तो जब भी आप यहाँ पे आए तो इन घोड़े खच्चरों के जो झुंड है इनसे थोड़ा सा बच के ही चले। वैसे अभी आपने मेरी बात तो सुन ली, अब मेरे साथ आए हुए इन 2 नमूनों के बात भी सुन लीजिए। हेलो, हम ही रहते हैं हम कैमरा के पीछे, हमको देख लीजिए। देख लीजिए, हमको देख लीजिए, देखिए तमराज गए हो। तो हमने ऑलमोस्ट आधे से भी ज़्यादा रास्ता कवर कर लिया है और यहाँ से जो गौरीकुंड है वो कुछ 6 से 7 किलोमीटर की दूरी में है। वैसे यहाँ हम रुके हैं ये खूबसूरत सा नज़ारा देखने के लिए। बताइए, इधर बताइए कैसा लग रहा है बारिश में भीगते हुए? ज़्यादा रात में ट्रैकिंग कर रहे हैं हम लोग। रात में अभी नहीं हुआ, रात होएगा। हाँ, बहुत पगली क्या बोलती है, रात हो रहा है। तुम रोड देखो रे। हम रोड का है देखेंगे भाई, हम तुमको देख रहे हैं, तुमको देखने में मजा आ रहा है। पांडा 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 क्या बोलना चाहते हैं? इधर रोड दिखाओ। अब मेरे साथ आए हुए इन दोनों नमूनों ने पता नहीं ऐसा कौन सा सस्ता नशा कर लिया है कि तब से पांडा पांडा चिल्लाए जा रहे हैं। खैर, इन दोनों को इग्नोर करते हैं और अब मैं आप सबके साथ शेयर करती हूँ सबसे इम्पॉर्टेंट बात कि यहाँ तक आने के लिए आपका कुल खर्चा कितना होगा। तो अगर मेरी बात करें तो मेरा केदारनाथ धाम दर्शन करने का कुल खर्चा आया कुछ 8,000 रुपीज़ के आसपास। सबसे पहले सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन। जी हाँ, दर्शन के लिए जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होती है ना, उसकी प्रक्रिया, GMVN का रूम बुकिंग एंड हरिद्वार से सोनप्रयाग तक की जो बस होती है, इन तीनों की बुकिंग मैं घर से ही करके आई थी और इसमें मुझे लग गए थे कुछ 2,000 रुपीज़। हरिद्वार पहुंचना, हरिद्वार का एक दिन रूम रेंट, हरिद्वार में खाना पीना, हरिद्वार से सोनप्रयाग तक पहुंचना, इन सब में अगेन मेरा 2,000 रुपीज़ खर्चा हो गया। सोनप्रयाग पहुंचने के बाद मैं गौरीकुंड गई। गौरीकुंड में जो मैंने रूम लिया, कुछ सामान भी खरीदे, इन सब में अगेन 2,000 रुपीज़। गौरीकुंड से ऊपर जाना और ऊपर से नीचे उतरना, इन सब में मेरा कुछ 1,000 के आसपास में खर्चा हो गया। तो अगर मिला जुला के देखा जाए तो टोटल 8 से 9,000 रुपीज़ के आसपास में मैंने आराम से और अच्छे से बाबा के दर्शन कर लिए। तो दोस्तों, मैं केदारनाथ ट्रैक करके वापस आ गई हूँ। प्रभु के दर्शन करके मैं वहाँ से वापस आ गई हूँ। और ये देखिए, आपको मेरे पीछे ये एंट्री गेट दिख रही होगी। सुबह मैं इसी को पार करके गई थी, कल, और आज मैं वापस आ गई। तो नीचे उतरते उतरते मैं तो बहुत थक गई थी। उतरने के बाद मैंने और कुछ शूट नहीं किया, मैं बस गई, एक अच्छा सा होटल ढूंढा और फ्रेशन अप होके सो गई। तो अब मैं आप सबसे मिलूंगी अपने नेक्स्ट वीडियो में। आज के वीडियो में यहीं समाप्त करती हूँ। बाय द वे, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है केदारनाथ धाम से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाने की। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे अपने दोस्तों के साथ, अपनी फैमिली मेम्बर के साथ ज़रूर शेयर करें और जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि अगली वीडियो में मैं आप सबको लेके चलूँगी बाबा बद्रीनाथ धाम। तो मिलती हूँ अब आप सबसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना और अपने मम्मी पापा का खूब ख्याल रखें और एक बार ज़ोर से बोले जय श्री केदार। तो मिलती हूँ आप सबसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।